आखिर देशभक्ति है क्या? झंडा खरीदना या डीपी बदलना, वो भी सिर्फ एक दिन के लिए, और फिर वही झंडा कूड़ेदान में फेंकते हैं। रिचुअल्स है खूब, फ्लैग, स्वीट्स, पर रिस्पेक्ट कहाँ है? कानून कहता है सब बराबर हैं, पर व्यवस्था पूछती है आप कौन हैं, कहाँ से हैं, किसे जानते हैं? सरदार पटेल अगर आज के भारत से पूछे कि मैंने विविधता को संभाले रखकर एकता बनाई थी, तो विविधता को खतरा क्यों मानने लगे? और अगर नेहरू जी पूछे कि मैंने असहमति को लोकतंत्र की ताकत माना था, तो सवाल पूछने वाला हर नागरिक देशद्रोही को कहलाता है। संविधान उन्होंने लिखा था, पर उसे जिंदा रखना हमारी जिम्मेदारी थी। तो अगर वो आज पूछे कि यही भारत चाहते थे, तो क्या कहोगे? अगले दिन झंडे के साथ भी यही होगा। This is not an attack on the nation. This is loyalty to its idea. Because loving a country doesn't mean pretending it's perfect. It means refusing to accept that injustice is normal. We didn't fight colonial rule to surrender to inequality. We didn't adopt a constitution to treat it like a decoration.